Hello, welcome to Computer Server Solution. If you are looking for a white mechanical keyboard, then this video is for you. अगर आपका PC सेटअप वाइट है और आप चाह रहे हैं कि मैं एक वाइट कीबोर्ड के साथ गेमिंग करूं, या आप एडिटिंग वगैरह कर रहे हैं और आपको अपना सेटअप पूरा वाइट चाहिए, मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं कॉस्मिक बाइट CB-GK41 की, और साथ ही साथ मैं आपको फीचर भी बताऊंगा कॉस्मिक बाइट CB-GK42 की। क्योंकि प्रोडक्ट सिमिलर हैं, इसके केवल साइज़ में अंतर है, तो आपको दोनों ही प्रोडक्टों का फीचर्स बहुत ही अच्छे से समझ में आने वाले हैं। तो इसके साथ में एक मिलता है कीबोर्ड, और इसके साथ में मिलती है C2 USB टाइप केबल, की पुलर एंड स्विच पुलर, और 2 एक्स्ट्रा स्विचेस भी इसके साथ मिलती हैं। बात करें इसकी बिल्ड क्वालिटी की, तो काफ़ी हैवी और सॉलिड कीबोर्ड है। और बैक साइड में इसकी बात करें तो इसमें केबल मैनेजमेंट के लिए काफ़ी अच्छा दे रखा है डिज़ाइन। आप इस साइड भी केबल कर सकते हैं, इस साइड भी केबल कर सकते हैं, और मिडिल पार्ट से भी निकाल सकते हैं इसकी केबल। बात करें इसकी RGB की, तो RGB बहुत ही अच्छी लग रही है इसकी वाइट कीबोर्ड पे। और मैं इसके कुछ इफ़ेक्ट्स और दिखाता हूँ आपको। इसके साथ आप इफ़ेक्ट चेंज कर सकते हैं, और इसमें साइड में एक वॉल्यूम नॉब भी दिया हुआ है, जिससे आप अपने सिस्टम को वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। इस कीबोर्ड में रेड स्विच का इस्तेमाल किया गया है, तो मैं आपको इसकी साउंड क्वालिटी सुना देता हूँ। ये कीबोर्ड स्वैपेबल है, तो आप इसकी स्विच भी चेंज कर सकते हैं। इसके अंदर स्विच जो लगी हुई है, ये स्विच को आप चेंज कर सकते हैं। कॉस्मिक बाइट अपने सारे कीबोर्ड में 2 एक्स्ट्रा मैकेनिकल स्विचेस देते ही है, तो वो भी चेंज कर सकते हैं। और इसकी वेबसाइट में जाके अगर आपको और एक्स्ट्रा स्विचेस चाहिए तो वहाँ से आप परचेज़ भी कर सकते हैं। जैसे कि बात करते हैं हम इसके फीचर्स की, तो कॉस्मिक बाइट के सारे ही कीबोर्ड्स जो है अब तक जो आ रहे हैं, या मैकेनिकल कीबोर्ड जो आ रहे हैं आज की डेट में, वो माइक्रोन कीज कस्टमाइजेशन के साथ आ रहे हैं। तो वो फीचर इसमें भी ऐड किया हुआ है। RGB कस्टमाइजेशन के साथ आ रहे हैं, पर की RGB इस पर हम सेट कर सकते हैं, और सॉफ्टवेयर के थ्रू इससे कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। बात करें मैकेनिकल कीबोर्ड की, तो ये सारे फीचर और भी अदर ब्रांड्स में आपको देखने को मिल सकते हैं। बट रही बात कॉस्मिक बाइट की, तो कॉस्मिक बाइट इन चीज़ों में काफ़ी प्रोग्रेस कर चुका है, तो आपको सॉफ्टवेयर को लेके या माइक्रोन की कस्टमाइजेशन को लेके कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बात करें अगर इसकी प्राइस की, तो ऑन बॉक्स इसका प्राइस 6000 रुपीज़ है। अगर आप हमसे ये बाई करते हैं तो ये आपको 40 to 50% डिस्काउंट पे मिल जाएगा। आप नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन पे विज़िट कर सकते हैं, या हमें कांटेक्ट कर सकते हैं इस तरीके की गेमिंग प्रोडक्ट बाई करने के लिए। टेक प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही तो प्लीज़ डू शेयर दिस वीडियो।